Iya, Bu. Iya, tahu nanti kita bayar ini Mas Ayu. Oke, Mas Ayu. जय जगन्नाथ नमस्कार फ्रेंड्स मु अजित मोर चैनल आपन को स्वागत करुच्ची। आज गोटे बढ़िया वीडियो आपन को देखा जाऊँगी। सबुदिन तो रोसई रेसिपी देखाए, आज फिशिंग देखा फिशिंग बापर ये छोट माछ धराड़ी बाहरी गले। ये हूँ मो पुओ, ये पूरा जाल फल कांधे पकई पूरा तैयार हो गला मो साथ जीव बोली माछ धरिया पकई पार न जाल ना मिछ कथा देखई देलु जाल टिके। हाँ छोटिया जालटा पकईबो ना कौन जीवा हैं चलो। बर्तमान नदी कतरे आसी पहुँच जाइए। ये आमर हूँ नदी, पानी टे कम अच्छी देखिए कौन माछ पड़े। पिला कौन कर रे कौन कर झरण नहीं जो ना नहीं
देख बुढ़ा ଆଉ କାହିଁ ଅଛନ୍ତି ଏଇଠି ଗୋଟେ ଅଛି ତଳଟା ଏଇ ଦେଖନ୍ତୁ ମାଛ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏତିକି ଆସିଛି କ'ଣ କୁହ ଗଙ୍ଗେଇ ତରି ତାକୁ ବାଛିବା ପୁରା ମାଛ କଡ଼େଇରେ ପଡ଼ିଯାଇଛି ଖାଲି ଅପେକ୍ଷା କେତେବେଳେ ହବ ନା କ'ଣ ଏମିତି ଅଲରେଡ଼ି ପଖାଳ ପୁରା ରେଡ଼ି ना पुआ लंका है यम्मी टेस्ट अच्छा कह दियो टिया अरे लाइक करन दो एटा शेयर करन दो एटा सरप्राइज करन दो हेडी का समस्त देखूंगा करूंगी जो कौन खाऊ जुए चिकन लेग पीस बाबा आंटी पके होनी हो